मंगर दे महीने विच ओ जीव इस्त्रियां ओ जीव भागां वाले ने सोभ नीक ने जिन्हां दी प्रभु पति परमेश्वर दे नाल सांझ बन गई है जो ओदे चरणां दे नाल जोड़ के ओदी इबादत करदे ने जिन्हां ने अपने मन नूं तन नूं वाहिगुरु दे नाम विच रंग लिया जिन्हां दा मन तन वाहिगुरु जी दे नाम विच रंगिया गया गुरु साहिब आखदे ने ओ जीव इस्त्रियां भागां वालियां ने सोभ नीक ने ਇਹ ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਪਿੱਛੇ ਕੱਤਕ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਪੰਕਤੀ ਆਈ ਸੀ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕੱਤਕ ਹੋਵੇ ਸਾਧ ਸੰਗ ਬਿਨਸੇ ਸਭੇ ਸੋਚ। ਕੱਤਕ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕੀਤੀ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਨੂੰ ਮਾਣਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਥਾਂ ਮਿਲ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੇਵ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਰਤ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਈ। ਇਹ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਜੀਵ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਪਮਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਆਖਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਮਨੁੱਖ ਸਮਾਜਿਕ ਪ੍ਰਾਣੀ ਹੈ, ਆਮ ਕਰਕੇ ਇਹ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋਲ ਬਹਿੰਦਾ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਕੋਲ ਬਹਿੰਦਾ, ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਕੋਲ ਬਹਿੰਦਾ, ਸਮਾਜਿਕ ਪ੍ਰਾਣੀ ਹੈ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਆਖਦੇ ਨੇ ਭਾਈ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤੂੰ ਬਹਿੰਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬੈਠਿਆਂ ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਲਾਭ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਵਾਲਾ, ਪਰ ਇੱਕ ਉਹ ਬੈਠਣਾ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਕੇ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਕੇ, ਜਿੱਥੇ ਬੈਠਿਆਂ ਭਾਈ ਤੇਰੇ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਜਿੱਥੇ ਬੈਠਿਆਂ ਤੈਨੂੰ ਆਤਮਕ ਆਨੰਦ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਬੈਠਿਆਂ ਭਾਈ ਤੈਨੂੰ ਆਤਮਕ ਸੁੱਖ ਮਿਲਣਾ, ਜੋ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਜੋ ਅੰਦਰ ਅੱਗ ਹੈ ਭਾਈ ਉਹ ਸ਼ਾਂਤ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਉਹ ਭਾਈ ਪ੍ਰਭੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਜੁੜ ਕੇ ਬੈਠੇਗਾ, ਨਾਮ ਜਪੇਗਾ, ਇਹ ਦਾਤ ਭਾਈ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਬੈਠਣਾ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਭੂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਤੌਰ ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਇਹ ਆਮ ਆਖਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਜਿਹਦੀ ਕਿਸੇ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਹੋਵੇ, ਉੱਠਣਾ ਬੈਠਣਾ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਦੱਸਦਾ ਫਿਰਦਾ ਵੀ ਫਲਾਣੇ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਉੱਠਣਾ ਬੈਠਣਾ ਹੈ, ਉਸ ਹੁਕਮਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਸਾਂਝ ਹੈ। ਜਿਹਦੀ ਵੱਡੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਵੱਡਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਇੱਜ਼ਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦੁਨਿਆਵੀ ਲੋਕ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹਦਾ ਵੱਡਿਆਂ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਠਣਾ ਬੈਠਣਾ ਹੈ, ਵੀ ਇਹ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਸਾਡਾ ਕਰਵਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ, ਇੱਕ ਉਹ ਮਾਲਕ ਜੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਕੁੱਲ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਜਣ ਵਾਲਾ, ਪ੍ਰਤਪਾਲਣ ਵਾਲਾ, ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਰਿਜਕ ਦੇਣ ਵਾਲਾ, ਸਾਡੀਆਂ ਅਰਦਾਸਾਂ ਅਰਜ਼ੋਈਆਂ ਸੁਣ ਕੇ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਜਿਹਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਆਖਦੇ ਨੇ ਸੋਭਾ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਤਿੰਨ ਕੀ ਸੋਭਾ ਕਿਆ ਗਣੀ ਜੇ ਸਾਹਿਬ ਮੇਲੜੀਆ। ਜਿਹਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠਣਾ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਜੁੜਾਵ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਜੋ ਅੰਦਰੋਂ ਜੁੜ ਗਿਆ, ਅੰਤਰੀਵ ਜੁੜਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਬਿਆਬਾਨ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲਾ ਬੈਠਿਆ ਹੋਇਆ ਵੀ ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅੰਦਰੋਂ ਜੁੜ ਗਿਆ ਉਹ ਬਿਆਬਾਨ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹਦੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੰਦਰੋਂ ਸਾਂਝ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਕਰੋੜਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠਿਆ ਹੋਇਆ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਤੇ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਠੋਕਰਾਂ ਖਾਂਦਾ। ਦੁਨਿਆਵੀ ਤੌਰ ਤੇ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇਗਾ ਭਾਈ ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਸਮਝ ਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਤੂੰ ਬਹਿਣਾ ਔਖਾ ਸਮਾਂ ਬਣਿਆ ਭਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇਰਾ ਸਾਥ ਛੱਡ ਦੇਣਾ, ਪਰ ਜੇ ਤੂੰ ਮਾਲਕ ਕੋਲ ਬੈਠੇਗਾ ਮਾਲਕ ਨੇ ਤੇਰਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ, ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਆਤਮਕ ਆਨੰਦ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਵੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਜੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਈ ਜੁੜੇਗਾ ਅੰਦਰੋਂ, ਜੇ ਤੇਰਾ ਜੁੜਾਵ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਭਾਈ,
फिर तू आत्मक आनंद नू माणेगा। जो दुनियावी तौर ते आम करके मनुख बहिंदा है ना रिश्तेदारां विच परिवार विच मित्रां दोस्तां विच भाई, इन्हां दी हालत ऐसी है जिन्हां दे लई तू दिन रात एक कीता है ना, जिन्हां नू तू अपना समझी बैठा है। गुरु तेग बहादुर महाराज जी दे वचन आप जी दे सामने रखा, सुख मैं आन बहुत मिल बैठत रहत चहु दिस घेरे, बिपत परी सब ही संग छाड़त को ना आवत नीरे। तेरे कोल चार पैसे ने ते बड़े तेरे रिश्तेदार साख संबंधी मित्र सारे तेरे आले दुआले भीड़ तेनू नजर आवेगी। जवें औखा समा बनिया भाई ए मित्र जिन्ना कोल तू बहन है ए तेनू भाई लभिया भी नहीं लभने। गुरु साहब आखते ने भाई उस मालक दे नाल जुड़ना कर, उस मालक दे नाल जुड़ गया भाई फिर तू इकला बैठा होया भी आनंद विच आनंद माणेगा। अगे कृपा की है, तन मन मोलिया राम स्यों संग साध सहेलिया, जिन्हां ने गुरु की संगत की है जो कर रहे ने उन्हां दा तन भी मोल गया, हरा भरा हो गया, उन्हां दे मन विच भी खड़ाव पैदा हो गया, उन्हां दे तन विचों रोग चले गए ते मन विचों सोग चला गया। तन भी अरोग ते मन भी अरोग। वाहिगुरु जी दे नाल जुड़ के संगत विच जुड़िया भाई गुरमुखां दा शरीर उन्हां दा मन तन खड़िया रहिंदा है, वह सदा ही आनंद विच रहिंदे ने, सदा ही खेड़े विच रहिंदे ने। अगे सतगुरु जी ने कृपा की है, सात जना ते बाहरी से रहन अकेलड़िया, ए दूजे तबके की गल की है जिन्हां दा वाहिगुरु जी दे नाल मेल नहीं सांझ नहीं बनी, जो वाहिगुरु जी का नाम नहीं जपते अकरे तकान, जो वाहिगुरु जी तो अनमोल दातां लैके उस वाहिगुरु जी का शुकराना नहीं करते धनवाद नहीं करते। उन्हां बाबत समझाया, पहला उन्हां बाबत दस्या जिन्हां दा जुड़ाव वाहिगुरु जी दे नाल है, जिन्हां दी लेव सुरत वाहिगुरु जी दे नाल जुड़ी है, जो सवास सवास उठदियां बहिंदियां वाहिगुरु जी दा नाम जपदे ने, पर जिन्हां दी सांझ नहीं बनी गुरु साहिब आखदे ने उन्हां दी हालत ऐसी है। किसान भरा बैठे ने जदों तिलां दी खेती हुंदी सी ना, जदों तिल पक जाने किसान ने उन्हां नूं वड्ढण जाणा, उह वेखदा सी जिस बूटे दे अंदर तिल दे दाणे काले हुंदे सी ना सड़े होए, उस बूटे नूं वड्ढदा नहीं सी, छड्ड दिंदा सी, क्योंकि उहदा मुल नहीं पैणा, तिल सड़े होए ने। उह बूटा निखसमा पैली विच कल्ला ही खलोता रहिंदा सी। इस तरह ही गुरु साहिब आखदे ने सात जना ते बाहरी से रहन अकेलड़िया, पर जिहड़ियां जीव इस्त्रियां जिहड़े जीव संगत तो वांझे रहिंदे ने, भाव इकल्ले गुरु नाल टुट के मनमुखां वाला जो जीवन बतीत करदे ने, उन्हां दी हालत उस सड़े होए तिलां दे बूटे वर्गे जो पैली विच निखसमा पिया रहिंदा है, उहदी किसान बात नहीं पुछदा। ते इस तरह जिहड़ा गुरु दे नाल टुट गया भाई, गुरु दे नाल जिहदी सांझ नहीं, उह भी संसार ते ठोकरां खांदा है, ओदी भी कोई बात नहीं पुछदा। धन दौलत दे भावे अंबार लगे होण, सारे सुख दे साधन होण, जे भाई गुरु दे नाल सांझ नहीं, गुरु साहिब आखदे ने फिर भाई तू आत्मक आनंद नहीं माण सकदा। जे गुरु दे नाल सांझ है फिर भावे जेब विच रुपया ना होवे ते मनुख आनंद विच रहिंदा है, जे गुरु नाल सांझ नहीं फिर मनुख हर वक्त तृष्णा की अग विच सड़दा बलदा रहिंदा है, विकार उहदे ते हावी हो जांदे ने। अगे सतगुरु समझाउणा कीता, तिन्ना दुख ना कभू उतरै से जम कै वस पड़िया, उन्हां दा कदे भी दुख खत्म नहीं हुंदा। काम आदक ए विकार उहनूं घेर लैंदे ने, उहदे ते हावी हो जांदे ने, ते इन्हां विकारां तों पैदा होया दुख उहदा कदे मुकदा नहीं, अखीर ते जमां दे वस पै जांदा है। क्योंकि नाम जपिया होवेगा भाई प्रभु चरणा विच थां मिलेगी, जे नाम नहीं जपिया फिर गुरु साहिब आखदे ने अगे जाके जिहड़ी तेरी हालत होनी है, दाग दोष मुंह चलिया लाए दरगाह बैसण ना ही जाए,
नाम नहीं जप के जावेगा भाई फिर प्रभु चरणा विच तेनू थां नहीं मिलनी, फिर तेनू जमा दे बस पैना पवेगा। अगे कृपा कीते जिनी रावया प्रभ अपना से दिसन नित खड़िया। जिन्हां जीव इस्त्रियां ने पति प्रभु दा साथ माणिया संगत कीती है ओ विकारां दे हल्ले वलों सदा सुचेत रहिंदियां ने, विकार उन्हां ते हावे नहीं हो सकदे। ओ हर वक्त सेवा सिमरन विच ओ जीव सानू हर वक्त तत्पर नजर आउणगे, हर वक्त तैयार नजर आउणगे। कहण तों भाव उन्हां दी गुरु दे नालों कदे दूरी नहीं बनदी, कदे विछोड़ा नहीं बनदा उन्हां दा। हर वक्त ओ सुवास सुवास मालक दा शुकराना करदे ने, सेवा ते सिमरन अनुसार उन्हां दा जीवन व्यतीत हुंदा। सेवा सिमरन उन्हां दे जीवन दा कह सकदे इक अहम हिस्सा बन जांदा है। उन्हां दे जीवन विच जिहड़े गुरमुख जन हन जिन्हां बाबत गुरु साहिब ने समझाया है, उन्हां दोनों रस्तियां ते तुर के प्रभु नूं पा लैंदे ने, इक सेवा दा रस्ता ते दूजा सिमरन दा। ओ वाहिगुरु नूं अपने ते प्रसन्न कर लैंदे ने ओ जीव इस्त्रियां। क्यों? क्योंकि अपनी रसना तो अपने गले राही सुवास सुवास वाहिगुरु दा नाम जपदे ने। रतन जवेहर लाल हर कंठ तिना जड़िया, परमात्मा दे गुण गाउण करके वाहिगुरु दा नाम उन्हां दे हिरदे च परोता जांदा है, वस जांदा है। मानो जिवें हीरे जहरात जो कीमती रतन हन उन्हां दा हार उन्हां दे गल विच पिया होवे। ये जिहड़े दुनियावी रतन ने इन्हां दी तां कीमत है, मुल है, मुल खरीदिया जा सकदा है, पर वाहिगुरु दा नाम अमुल है, ओदी कीमत नहीं अदा कीती जा सकदी, मुल नहीं खरीदिया जा सकदा। भाई उस बेशुमार कीमती नाम नूं वाहिगुरु दे नाम नूं जदों भाई तू जपेगा तेरी भी कीमत बेशुमार हो जावेगी, तू भी भाई कीमती हो जावेगा। तेरा हिरदा तेरा जीवन जिथे वाहिगुरु का नाम जप के तेरे हिरदे च वाहिगुरु का नाम वसेगा भाई, उत्ते तेरे जीवन विच शुभ गुण पैदा हो जाएंगे, शुभ विचार तेरे अंदर पैदा होंगे भाई। सच दे मार्ग का तेनू ज्ञान मिलेगा, ते सच दे मार्ग ते तुर के भाई जद तू वाहिगुरु का नाम जपेगा गुरमुखा वाला जीवन जीवेगा। फिर गुरु साहब आखते ने मैं भी उन्हां गुरसिखां दी उन्हां गुरमुखां दी चरणां दी धूड़ी नूं लोचदा हां, मंगदा हां। किन्हां दी? जो प्रभु दी शरण विच आके वाहिगुरु दा नाम जपदे ने। नानक बांचै धूड़ तिन प्रभु शरणी दर पढ़िया, जिहड़े वाहिगुरु दी शरण विच आ गए ने सुवास सुवास जो वाहिगुरु का नाम जपते ने। मैं भी गुरु साहब आखते ने उन्हां दी चरणां दी धूड़ी नूं लोचदा। देखो सतगुरु ने सानूं समझा दिता है भाई वाहिगुरु का नाम जप के ही तेरी शोभा होनी है इस संसार अंदर भी ते निरंकार दे देश भी। वाहिगुरु जी का नाम ही है जिन्हों जप के भाई असीं दुखां तों बच सकते हैं। वाहिगुरु दा नाम जपिया सानू सुख मिलने ने, वाहिगुरु जी दा नाम जपिया सानू आत्मक आनंद दी प्राप्ति होनी है, वाहिगुरु दा मिलाप प्राप्त होना है, वाहिगुरु दे चरणां विच अपीतता भी नाम जप के ही होनी है। जो तृष्णा दी अग हिरदियां विच बल रही है भाई वह नाम जप के शांत होनी है, नाम रूपी जल दे नाल इस अग ने बुझना है भाई। जो विकार मनुख ते हावी ने भाई ये विकार भी काबू विच नाम जप के ही आने ने। विकार काम क्रोध लोभ मोह अहंकार जो बहुत प्रबल ने जिन्हां तों वड्डे वड्डे ऋषि मुनि नहीं बच पाए भाई इहदे तों तू बच सकदा है। गुरसिखा नाम जप के इन्हां विकारां ने तेरे काबू विच आ जाणा है, तेरे वस विच आ जाणा है। इस करके गुरु साहिब आखदे ने जे तां भाई वाहिगुरु जी दे नाल तेरी सांझ है फिर तां भाई तेरी शोभा नूं गिणिया मिणिया नहीं जा सकदा। जे वाहिगुरु दे नालों सांझ टुट गई वाहिगुरु नूं विसार के भाई फिर तू संसार ते ठोकरां ही खावेंगा। हर विसरत सदा कुवारी तां को धोखा कहां व्यापै जा को ओट तुहारी। जे गुरु दी शरण विच आवेंगा भाई गुरु दी शरण आया मिलना की है। आप जी दे नाल बचन सांझा करां सतगुर आयो शरण तुहारी
सतगुर ते रुकना है। सतगुर आयो शरण तुहारी फिर मिलेगा कि मिले सुख नाम हर शोभा चिंता लाई हमारी। सुख चाहते हैं ना सारे, दुख तक कोई नहीं चाहता साडे विचों। रोज आप अरदास बेनतियां करके सुख ही मंगते हैं। गुरु साहब आखते हैं सुख मिलेगा जदों गुरु की शरण में आवेगा ते नाम जपेगा नाम नू सुनेगा। सुख मिलेगा नाल नाल तेरिया सारिया मन दियां चिंतावां दूर हो जाणगियां ते मन दियां तेरिया सारिया इच्छावां भी गुरु ने पूरियां कर देणियां ने। भाई नाम जप के भाई तेरी इच्छावां दी पूर्ति होनी है। इच्छा पूर्क सर्व सुख दाता हर जाके वस है काम धेना। इत्थे भाई आ गुरु दे द्वारे ते एक दे नाल जुड़ सगल द्वार को छाड़ के गेहो तुहारो द्वार बाहें गहे की लाज अस गोविंद दास तुहार। गुरु दे द्वारे ते आवेगा भाई गुरु ने तेन गलवकड़ी विच लै लेना। चरण शरण गुर एक पेंडा जाए चल सतगुर कोट पेंडा आगे होई लेते। पढ़ो बचन द्वारा चरण शरण गुर एक पेंडा जाए चल सतगुर कोट पेंडा आगे होए लेत है। भाई तू इस रस्ते ते तुर ता सही, तुरन दा यतन ता कर। गुरु ता तेनू गलवकड़ी विच लैण वास्ते तैयार खड़ा है, पर तू गुरु की शरण विच आ ता सही। भाई जद गुरु की शरण विच आ गया भाई फिर तेन मंगन की लोड़ नहीं पैनी। गुरु ने तेरिया झोलियां भर देनिया ने, नाम की दात तेरी झोली विच पा दित्ती गुरु ने। दुनियावी पदार्थां नूं फिर तेनू मंगन की लोड़ ही नहीं पैनी, तेनू रज आ जाएगा जो मांगे। ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे, नानक दास मुख ते जो बोले इहां उहां सच होवे। मुंह मंगा सोई देवदा हर पिता सुखदायक। सब कुछ भाई तेनू मिलना है, बस एक दे नाल जुड़ जा। जो अपना साडा फर्ज अपने फर्ज नू पहचानिए। वाहिगुरु दा शुकराना करिए क्योंकि वाहिगुरु जी ने सानू अनमोल दाता दे के संसार ते भेजे है। साडे कोल परिवार धन दौलत इज्जत मान सत्कार जो सब कुछ सानू मिलिया है ये वाहिगुरु जी साडे ते बहुत वड्डी रहमत है, बख्शिश है, उहदी किरपा है। जिसका तन मन धन सब तिसका सोई सुगड सुजानी, तिन ही सुनिया दुख सुख मेरा तो विद निकी कटानी। सो वाहिगुरु जी अगे अरदास करिए ते नाम दी दात मंगिए। कबीर एक घड़ी आदि करी आदि हूं ते आद, भगतन से ती गोष्टे जो की नो सो लाभ। बचन पढ़िए विसर नाही दातार, अपना नाम देहो गुण गावां दिन रात। नानक चाओ एहो भुला चुका दिखिमा बुलाओ फते। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।